हाय गाइस, मैं हूं हार्दिक और मैंने कुछ कविताएं लिखी हैं जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। तो सबसे पहले एक कविता है, बहुत खास कविता है जो मैंने लिखी है। एक सोने का दिल था मेरे पास, वो धड़कता था, वो लड़ता था, वो जगरता था। एक सोने का दिल था मेरे पास, उसको मैं पालता संभालता था, प्रेम से गीला कर डालता था। एक सोने का दिल था मेरे पास, आवाज़ खून की आती उसमें से, आवाज़ जुनून की आती उसमें से। एक सोने का दिल था मेरे पास, वो रहता हमेशा मेरे आसपास। एक सोने का दिल था मेरे पास। एक रात उठा, उसे पीतल का पाया, मानो जैसे सिर्फ फालतू चीज़ें उठा लाया। ऊपर देख के मैंने शिकायत भी की, मगर उसको भी सोया हुआ पाया। अब वो धड़कता नहीं, मुझसे लड़ता नहीं, संभालता हूँ उसे पर संभलता नहीं। खून और जुनून तो भरम था मेरा, अब पहले जैसा वो एहसास नहीं। अब वो सोने का दिल मेरे पास नहीं, एक सोने का दिल था मेरे पास। एक और कविता है कि तो मज़ा आएगा। मेरा दिल खून से लथपथ है, उसे छूकर देखो तुम तो मज़ा आएगा। अगर थक चुकी हैं आंखें तुम्हारी, थोड़ा सोकर देखो तुम तो मज़ा आएगा। उस कफन को रहने दो मैला, उस कफन को रहने दो मैला, उसे ना धोकर देखो तुम तो मज़ा आएगा। ये झूठी हंसी हटाओ होठों से, थोड़ा रोकर देखो तुम तो मज़ा आएगा। उसे पाने की कोशिश तो बहुत कर ली है तुमने, अब थोड़ा खोकर देखो तुम तो मज़ा आएगा। एक और है कि वो था, वो था। ये कविता जो है ये मेरे दिल के थोड़ा करीब है कि शरीफों की दुनिया में, शरीफों की दुनिया में वो मेरा खून खराबा था। इस सुन्न सन्नाटे में वो मेरा शोर शराबा था। चिराग था वो मेरा इस घंघोर अंधेरे में, न जाने कितने चेहरे छुपे थे उस एक चेहरे में। हंसते हंसते कबूल की जाए वो मेरी ऐसी सज़ा था, लड़ते लड़ते ही सही मगर उसी के साथ मज़ा था। शरीफों की दुनिया में वो मेरा खून खराबा था, इस सुन्न सन्नाटे में वो मेरा शोर शराबा था। एक और है कि कहे कि क्या तुम समझते हो, घाव जो मुझे है मैंने तुम्हें कभी नहीं दिया, और तुम कहते हो कि तुम समझते हो। तुमने कड़वा विष मेरे लिए कभी नहीं पिया, और तुम कहते हो कि तुम समझते हो। झूठे हो तुम, फरेब काम है तुम्हारा, यूं ही नहीं नाम बदनाम है तुम्हारा, और तुम कहते हो कि तुम समझते हो। मुझे रोता देख तुम हंसते हो, अपने बनाए जाल में खुद फंसते हो, और तुम कहते हो कि तुम समझते हो। एक और कविता है कि आखिर क्यों, कि हमने तो प्रेम निभाया फिर यूं सताए क्यों गए। किराया तो भरा था दिल का, फिर निकलवाए क्यों गए। और दाग और धब्बा तो नहीं थे हम, फिर हटवाए क्यों गए। और जिंदगी से चले गए थे वो तो कोई बात नहीं, मगर गए तो गए, बिना बताए क्यों गए। हमने तो यारो प्रेम निभाया फिर यूं सताए क्यों। एक और कविता है छोटी सी जिसका नाम है क्या। बिना कुछ कहे बहुत कुछ कह गए तुम, अब मिलकर तुमसे पूछूंगा क्या। बिना कुछ कहे बहुत कुछ कह गए तुम, अब मिलकर तुमसे पूछूंगा क्या। कहने लायक तो छोड़ा नहीं तुमने, अब मिलकर तुमसे कहूँगा क्या। बस पूछ ये सकता हूँ कि कैसे हो, और झूठ ये कह सकता हूँ कि ठीक हूँ। एक और है कि मायूसियतें, कहा है कि अब मुंह खोलता नहीं अपने शब्दों की कीमत छुपाने के लिए, कि तरस गया हूँ तुम्हें छोटी बातें बताने के लिए। और जेब में हाथ डाल दिया करता हूँ अक्सर सड़कों पे चलते हुए, अपने हाथों की मायूसियतों को छुपाने के लिए। एक और है कि ये रेत और ये मुट्ठी, ये रेत और ये मुट्ठी, कि ये रेत मुट्ठी से फिसलती ही नहीं तो बात क्या थी। गुरूर हो गया मुझे वो रेत मेरे साथ क्या थी। उसको बात नहीं करनी थी तो कोई बात नहीं, मगर सुन तो लिया होता कि मेरी बात क्या थी।
रेत से अकेले में मैं पूछूंगा कभी कि भ्रम था मेरा या तू सचमुच मेरे साथ थी। एक और है कि तो आज भी, अब जब हम साथ नहीं हैं तो सुन लो कि आज भी मेरा दिल नहीं लगता। कहीं जाऊं और तुम्हारी यादें हो वहाँ, कहीं जाऊं और तुम्हारी यादें हो वहाँ, तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। किसी से बातें करते हुए स्मरण तुम्हारा हो जाए तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। दिन ढल जाए और बात न हुई हो तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। तुम्हारे नाम का कोई शख्स, इमारत या दुकान रास्ते पड़ जाए तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। कोई पूछे अगर हाल मेरा तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। तुम्हारे घर की खिड़की पे नजर आके रुक जाए तो आज भी मेरा दिल नहीं लगता। और चाहे दिल कहीं भी लगा लूं मैं, मगर आज भी मेरा दिल नहीं लगता। एक और कविता है कि चाहत बड़ी और फुर्सत छोटी। कहा है कि किसी को कुछ बताना हो, किसी से कुछ छुपाना हो तो जरूरत फुर्सत की नहीं होती। किसी को अपना बनाना हो, किसी को दूर ले जाना हो तो जरूरत फुर्सत की नहीं होती। किसी से रूठना हो या किसी को मनाना हो तो जरूरत फुर्सत की नहीं होती। सूरज के निकलने को, चांद के चमकने को, फूल के खिलने को, हवाओं के हिलने को, छोटी बातें बताने को और ढेर सारा प्यार जताने को भी जरूरत फुर्सत की नहीं होती। और चाहत बड़ी हो तो फुर्सत छोटी हो जाती। ये फुर्सत की सारी बातें खोटी हो जाती। कि किसी को कुछ बताना हो, किसी से कुछ छुपाना हो तो जरूरत फुर्सत की नहीं। एक और कविता है कि वो नालायक और मैं बेवकूफ। कहा है कि जितने अपने थे सबको खो रहा था मैं बेवकूफ। सुबह कब की हुई फिर भी सो रहा था मैं बेवकूफ। और उन्हें नजरें उठाकर देखूं उतने भी लायक नहीं। उनके लिए रो रहा था इतना मैं बेवकूफ। तूफान में दिया जला रहा था मैं बेवकूफ। खामखा अपना जिया जला रहा था मैं बेवकूफ। और मालूम था कि स्याही खत्म हो चुकी है इस पेन में, फिर भी उसे ज्यों तो यूं चला रहा था मैं बेवकूफ। तूफान में दिया जला रहा था मैं बेवकूफ। खामखा अपना जिया जला रहा था मैं बेवकूफ।